या आप भी अपने रेफ्रिजरेटर के बार बार खुल जाने से परेशान हैं? या घर में मौजूद बच्चे आपका रेफ्रिजरेटर बार बार खोलते हैं? तो पेश है फ्रिज डोर लॉक। ये ना सिर्फ आपके फ्रिज को बार बार खोलने से रोकता है और रेफ्रिजरेटर ना खुलने की वजह ठंडक भी महफूज रहती है और बच्चे भी इस रेफ्रिजरेटर को नहीं खोल सकेंगे। बायो में दिए गए लिंक पे जाकर अपना डोर लॉक बुक करें क्योंकि इस प्रोडक्ट पे इस वक्त अमेजिंग डिस्काउंट अवेलेबल है।